आय या स्वराचे विविध आवाज उदाहरणार्थ ई, आय, अ असलेले काही शब्द उदाहरण म्हणून आता आपण पाहूया। स्वर आय, आवाज ई। बी आय जी, बिग। पी आय जी, पिग। डी आय जी, डिग। पी आय सी के, पिक। एस आय टी, सीट। पी आय एन, पिन। स्वर आय, आवाज आय। डब्ल्यू आय एस ई, वाइज। आर आय एस ई, राइस। टी आय एम ई, टाइम। एल आय जी एच टी, लाइट। एल आय एन ई, लाइन। एफ आय एन ई, फाइन। स्वर आय, आवाज अ। एफ आय आर एस टी, फर्स्ट। टी एच आय आर एस टी, थर्स्ट। बी आय आर डी, बर्ड। जी आय आर एल, गर्ल। बी आय आर टी एच, बर्थ। आम्ही होतोय इंग्रजी साक्षर या उपक्रमाचे आणखी व्हिडिओ पाहण्यासाठी चॅनेल सबस्क्राईब करायला विसरू नका। धन्यवाद।